शेखी बाज मक्खी, प्रिष्ट संख्या 7 से 17 तक पाट दो, प्रिष्ट साथ शेखी बाज मक्खी, रचनाकार योगेश जोशी एक था जंगल उस जंगल में एक शेर भोजन करके आराम कर रहा था इतने में एक मक्खी उड़ती उड़ती वहां आ पहुंची शेर ने दो, तीन दिनों से स्नान नहीं किया था इसलिए मक्खी शेर के कान के एक दम पास भिन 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 करने लगी शेर को बहुत मुश्किल से नीन आई थी उसने पंजा उठाया मक्खी उड़ गई लेकिन फिर से शेर के कान के पास भिन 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 शुरू हो गई अब शेर को गुसा आया वह दहाडा अरे मक्खी दूर हट वरना तुझे अभी जान से मार डालूंगा मक्खी ने धीरे से कहा ची ची जंगल के राजा के मुँसे ऐसी भाषा कहीं शुभा देती है प्रिष्ट आठ शेर का गुसा बढ़ गया उसने कहा एक तो मुझे सोने नहीं देती उपर से मेरे सामने जवाब देती है चुपो जा वरना अभी मक्खी बोली वरना क्या कर लोगे मैं क्या तुमसे डर जाओंगी मैं तो तुमसे भी लड़ सकती हूँ हिम्मत हो तो आजाओ प्रिष्ट नौ शेर आग बबुला हो उठा उसने कान के पास पंजा मारा मक्खी तो उड़ गई पर कान जरा चिल गया मक्खी उड़ कर शेर की नाग पर बैठी तो उसने मक्खी को फिर पंजा मारा मक्खी उड़ गई अब की बार शेर की नाग छिल गई मक्खी कभी शेर के माथे पर बैठती कभी गाल पर तो कभी गर्दन पर शेर पंजा मारता जाता और खुद को घायल करता जाता मक्खी तो फट से उड़ जाती अंत में शेर उब गया ठक गया वह बोला मक्खी बेहन अब मुझे छोड़ो मैं हारा और तुम जीती बस मक्खी घमंड में चूर होकर उड़ती उड़ती आगे बढ़ी सामने एक हाथी मिला मक्खी ने कहा अरे हाथी मुझे प्रणाम कर मैंने जंगल के राजा शेर को हराया है इसलिए जंगल में अब मेरा राज चलेगा हाथी ने सोचा इस पागल मक्खी से बहस करने में समय कौन बरबाद करे हाथी ने सूंड उपर उठा कर मक्खी को प्रणाम किया और आगे बढ़ गया सामने से आ रही लोमडी ने यह सब देखा लोमडी मंद मंद मुस्कराने लगी इतने में मक्खी ने लोमडी से कहा अरे ओ लोमडी चल मुझे प्रणाम कर मैंने जंगल के राजा शेर और विशाल का हाथी को भी हरा दिया है प्रिष्ट दस लोमडी ने उसे प्रडाम किया फिर धीर ऐसे बोली धन्य हो मक्की रानी धन्य हो धन्य है आपका जीवन और धन्य है आपके माता पिता लेकिन मक्की रानी उधर वह मक्की दिखाई दे रही है न वह आपको गाली दे रही थे उसकी जरा खबर लो न यह सुनकर मक्की घुसे से लाल हो उठी मक्की बोली उस मक्की को तो मैं चुटकी बजाते खत्म कर देती हूँ यह कहते हुए मक्की मक्डी की तरफ जप्टी और मक्डी के जाले में पस गई मक्की जाले से छूटने की जियों जियों कोशिश करती गई त्यों त्यों और भी अधिक फस्ती गई अंत में वह थक गई हार गई यह देखकर लोमडी मंद मंद मुस्कराती हुई वहां से चलती बनी झाले सिन पकुण Wise और शो की जाले सुम्की जाले स्टीछ की जालeing तर दो ही सुम्की मंद में तक गई